हेलो दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं सिंगल लड़का लैब में। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले जरूर जरूर। तो दोस्तों, आज हम एक ऐसे गैजेट को तोड़ने वाले हैं जो हर घर, हर ऑफिस, हर स्कूल में मिलता है। जी हाँ, ये है कीबोर्ड। लेकिन सवाल ये है, कीबोर्ड के अंदर होता क्या है? क्या यह सिर्फ बटन का डब्बा होता है या फिर इसके अंदर कोई सीक्रेट टेक्नोलॉजी छुपी है? तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इसके पीछे के स्क्रू खोलेंगे। स्क्रू ड्राइवर हमारा रेडी है। देखिए दोस्तों, हर कीबोर्ड के पीछे छोटे छोटे स्क्रू होते हैं। आप भी घर पर ट्राई कर सकते हैं, पर संभाल कर करना। अब ये ऊपर का कवर निकाल रहे हैं और ये रहा अंदर का सिस्टम। ये जो आप देख रहे हो, ये 3 लेयर परत होती है। टॉप वाली, इसे टॉप वाली परत कहते हैं। और ये हमारे पास इसे बोलते हैं बीच की लेयर परत, स्पेसर बोलते हैं इसे। और हमारे पास इसको बोलते हैं बीच का परिपथ। और ये जो आप देख रहे हो, इसे बोलते हैं हम रबर डेमो। हर कीबोर्ड के नीचे ये होता है। यह की प्रेस करते ही यह कांटेक्ट करता है परिपथ को। मेम्ब्रेन कीबोर्ड सस्ते होते हैं और यह थोड़ा सॉफ्ट फील करते देते हैं। अब आ गए हैं इसके मदरबोर्ड पर। इसे हम पीवीसी कहते हैं, प्रिंट परिपथ बोर्ड। इसमें कॉपर के वायर होते हैं जिससे करंट फ्लो होता है।
ये जो छोटी सी की देख रहे हो आप, ये होती है कंट्रोलर। इसका काम होता है कि हमने कौन सी की को दबाया है उसको सिग्नल पहुंचाना कंप्यूटर तक। अगर आपका कीबोर्ड सिग्नल नहीं पहुंचा रहा है तो आप समझ जाना आपका कीबोर्ड में या तो फिर कंट्रोलर खराब है या फिर पीवीसी खराब है। तो दोस्तों ये था एक कीबोर्ड के अंदर का राज। आपको कौन सा पार्ट अच्छा लगा, पीवीसी या रबर वाला, कमेंट करके जरूर बताएं। अगर हाँ तो अगली बार माउस को खोलना अगर हाँ तो अगली बार माउस को खोलने वाला हो तो कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद।